बहुत समय पहले एक राजा के राज्य में एक अद्भुत सोने की चिड़िया रहती थी। उसकी मधुर आवाज और सुनहरी चमक सभी को मोहित कर देती थी। एक लालची व्यापारी ने उसे पकड़ने की योजना बनाई और पिंजरे में कैद कर लिया। लेकिन चिड़िया ने खाना पीना छोड़ दिया और बीमार पड़ गई। व्यापारी को एहसास हुआ कि स्वतंत्रता ही उसकी असली खुशी थी। उसने उसे आजाद कर दिया। चिड़िया उड़ते ही पहले से अधिक चमकने लगी और पूरे राज्य में खुशहाली फैल गई। इस तरह राजा और प्रजा ने सीखा कि स्वतंत्रता सबसे बड़ा धन है